जन पहले मैंने दिया और सही भी थी। क्या इससे भी बड़ा हो सकता है हर व्यक्ति को याद रखना होगा संपूर्ण देश को याद रखना हर किताबों में इस पन्नों में इसको डालना होगा देश के अंदर में बच्चों की पढ़ाईयों में सम्मिलित करना पड़ेगा इसको कि हमारे इन वीर बालकों ने जो अपनी कुर्बानियां दी आज आजीदी जो आजादी की सांस ले वो उन बच्चों का सबसे बड़ा चिंता इसीलिए भारतीय जनता पार्टी आज इस 26 दिसंबर को वीर बालक दिवस के रूप में संपूर्ण देश भर में मना रही है और यह बताने का प्रयास कर रही है कि आपका गौरवमय इतिहास हम सबके लिए माथे का चंदन की तरह है ये क्षणिक नहीं ये हमेशा हमेशा के लिए रहेगा और इसके लिए प्रयास किया जाएगा एक एक मैं पास करता हूँ भाई सिंह भाई जी

तुरा, तुरा, तुरा। संगत के रूप में बैठे सभी बहनों और भाइयों और सबसे पहले गुरु जी की बख्शिश की हुई फतेह की शांत करते हैं वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु फतेह आज हम सभी सेंट्रल सरकार की तरफ से हुआ था साहेजादा बाबा अजीत सिंह जी साहेजादा बाबा जुझार सिंह जी साहबजादा बाबा जुलावर सिंह जी साहेबजादा बाबा फतेह सिंह जी और जगत माता माता गुजर कौर जी की शहादत को प्रणाम करते हुए आज उनका शहीदी पर्व हमारे समाज के सभी लोग समुचे वर्ष के अंदर के। बहुत श्रद्धा भावना से बना रही है। ऐसा कह दें कि सारे संसार भर के अंदर सभी धर्मों के लोग उन साहबजादों की, की शहादत को सिद्धा कर रहे हैं और इसके साथ साथ भी मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूँ आपने जब वैसा बिना विचार किए संपा किए तो आपने ताड़ी लगाए हमारे धर्म में ताड़ी भी बिजाई जाती है दूसरी बेनती मैं विचार के पहले कहना चाहता हूँ कि जब भी सरकार ने सेंट्रल सरकार ने कोई फैसला करना हो हमारे धर्म का कोई प्रोग्राम बनाने के लिए भले साहेबजादे की शहादत का एक प्रोग्राम बनाने के लिए कोई कार्य करना हो तो सबसे पहले हमारा जो सरमौर ताकत है वो है श्री अकाल तख्त श्री अमृतसर की धरती पे, वहां से इजाजत लेनी चाहिए कि ये जो पर्व हम मनाते हैं उसको कौन सा नाम देना चाहिए ये जो सेंटर ने आज के इस पर्व को नाम दिया है वो दिया है वीर बाल दिवस वीर का मतलब होता है जोधे सूर वीर बाल का मतलब होता है छोटे दिवस का मतलब उनकी शहादत का दिन लेकिन जब हम अपने धर्म की अपनी भाषा के अनुसार इस दिवस को मानते हैं तो हम साहेब को बाल नहीं कहते सबसे पहली बात कि हम उनको बाल नहीं कहते क्यों क्योंकि भले उनकी उम्र सात साल और नौ साल की था छोटी साहबजादों की पर जो उन्होंने काम किया है वो बाबा लोग जैसा किया है बड़े लोग जैसा किया है बुजुर्ग जैसा किया है मैं कल भी बच्चों को बता रहा था कि एक हमारे धर्म में बाबा बुढा साहेब जी हुए हैं ज्ञानी थे। बारह साल की उम्र में उनका बाबा नानक जी से मिलन होता है तो बाबा नानक जी ने बोला था कि जे भले उम्र इसकी बार है लेकिन इसने जो विचार किया है वो बुज़ुर्गों जैसा किया है क्योंकि बाबा नानक जी से उसकी विचार मिलता है तो 12 साल के बच्चे को बाबा नानक जी ने बुढ़ा बोला था बुढ़े का मतलब बुजुर्ग बोला था सियाणा बोला था समझदार बोला था तो 12 साल के बाबा जी का नाम ही बाबा नानक जी ने बाबा बुढ़्ढा जी रख दिया था इसके लिए हम चार साहबजादों को जब याद करते हैं उनकी शहादत को मानते हैं तो तब हम उनको बाल दिवस में नहीं हम बाबा दिवस के नाम से उनको सिजदा करते हैं बाबा अजीत सिंह जी बाबा झुजार सिंह जी बाबा जोरावर सिंह जी बाबा फतेह सिंह जी सभी अध्यक्ष पहुंचे हैं मैं उनकी तरफ से नमन से बेनती भी करता हूं सेंटर तक हमारी कोई बात पहुँचा सकते हो तो जरूर पहुँचाना बहुत अच्छी बात है कि आप लोग चलो किसी बहाने से आज उन साहेबजादों की शहादत को सिजदा करने की जहाँ पहुंचे हो पर लेकिन सेंटर तक हमारी ये भी बात जरूर पहुँचनी चाहिए हो सकता आने वाले समय में जब हम साहब जलाए तो वो बाल वीर दिवस के रूप में नहीं साहबजादे बाबा अजीत सिंह बाबा जुजार सिंह बाबा जोरावर सिंह जी बाबा फतेह सिंह जी को बाल नहीं बल्कि बाबा शब्द से याद करें तो बहुत अच्छा हम सिजदा करते हैं आप लोगों को कम से कम आपको ये याद तो आया कि हमारे भारतवर्ष में हमारे समुच्चे समाज का सर ऊंचा करने के लिए इन साहबजादों ने शहादत दी है इनसे पहले जे आज समाज भर के अंदर हमको हिंदू धर्म सनातन धर्म नजर आ रहा है तो वो गुरु तेग बहादुर साहब जी की कुर्बानी और तान गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी की कुर्बानी की सबका है अगर ना हो ना कहूँ अब की ना कहूँ तब की अगर ना होते गुरु गोबिंद सिंह तो सुनत होती सब की इसका भाव अर्थ ये था कि जेकर गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी अपने परिवार की कुर्बानी ना देते गुरु तेग बहादुर साहब महाराज जी अपना बलिदान ना देते तो आज हमारे पूरे भारतवर्ष के अंदर हमको हिंदू धर्म नज़र ना आता क्योंकि औरंगजेब ने पहले एक चिंतामणि मंदिर को उखाड़ा था उनकी जगह पे मस्जिद बना दिया था और महाकाल के मंदिर को भी गुजारा था वहां भी उन्होंने बहुत ज्यादा तबाही मचाई थी वृंदावन में भी उन्हें तेती लाख का जो उस समय था और वो भी उखाड़ दिया था और जेब ने एक कोना चुना था भारत का ऐसे जगह जगह पे इनके मंदिर उखाड़ देने से हमारी बात नहीं बनेगी हम एक साइड से शुरू करते हैं कश्मीर का इलाका उन्होंने चुन लिया था जहाँ से लाकर शुरुआत करेंगे और हौली हौली पूरे भारतवर्ष के अंदर सभी लोगों को जो है वो मैं मुसलमान बना दूँगा तब गुरु तेग बहादुर साहब जी की कुर्बानी दी थी, थी और कश्मीरी पंडित कृपा राम जी की अगुवाई में आके बेनती करते हैं ये एक अलग विषय है हम आज जिस पर्व को मनाने के लिए पहुंचे हैं बाबा जोरावर सिंह जी बाबा फतेह सिंह जी का जो शहीदी पर्व जो 28 तारीख को सिख कौम बड़ी श्रद्धा भावना से मना रही है मैं की शहादत का आपसे जिक्र करना चाहता हूँ मेरे बाद भाई हरप्रीत सिंह जी बड़े साहबजादे बाबा अजीत सिंह जी बाबा जुजार सिंह जी का इतिहास आपके सामने रखेंगे बाबा जोरावर सिंह जी बाबा फतेह सिंह जी जिनकी उम्र सात और नौ साल की थी जब गुरु सिंह महाराज जी को आठ महीने लगातार अनंतपुर में बाई धार के जो राजे थे उन्होंने घेरा डाल के रखा था बाई धार के समुचे राजे उन्होंने घेरा डाल के रखा आठ महीने निकल गए उनका नाक में दम हो गया इन ऐसे क्या ऐसे कह देते हैं कि वो परेशान हो जाते थे क्योंकि आगे ठंडी के दिन आ रहे थे पहले बरसात उनके ऊपर निकली थी लाखों फौजों के राशन पानी का प्रबंध करना फौज के लिए अकठन हो गया था लेकिन गुरु के सिखों ने तब भी अनंतपुर का किला खाली ना करने का प्रयास उनकी आगे रखा था कि हम किसी भी हालात में गुरु कल की अर्पिता ने गुरु गोबिंद सिंह जी ने बोला था हम अनंतपुर का किला खाली नहीं करेंगे क्योंकि ये जगह ये जमीन हमारे बाप ने बाईस रुपया देकर रानी चंपा से उस समय में मुल खरीदी है और जो जगह जो जमीन जो शहर हमने मुल खरीदा है वो आपके कहने पर क्यों छोड़ी है लेकिन जब उनका नक में दम हो जाता है तो सब लोग परेशान होते हैं आठ महीने का घेरा लंबा हो जाता है तब उन्होंने एक पुराण की एक आटे की गहू बनाकर ये धार्मिक चिन्हों की कसम खाई थी कि गुरु साहब जी हमारी इज्जत बच जाएगी एक बार कृपा कीजिए आप अनंतपुर का किला छोड़ दीजिए और हम कभी भी आपके ऊपर हमला नहीं करेंगे तो थोड़ी देरी हुई थी जब गुरु साहब जी ने अनंतपुर किला छोड़ा उन्होंने अपने धार्मिक ग्रंथों की कसम आटे की गौ की खाई हुई कसम भी तोड़ दिया और जब गुरु साहब जी का परिवार सरसा नदी के किनारे पे पहुंचता है तब तक पीछे से आकर भाईदार के वो सभी राजे एकदम आके गुरु साहब जी के ऊपर हमला कर देते हैं यहाँ नदी के किनारे पे अमृत हो जाता है सुबह हो जाती है एक साइड पे गुरु गोविंद सिंह अमृत वेले आशा जी की वार का कीर्तन करते हैं और दूसरी तरफ गुरु साहब जी का बड़ा बेटा बाबा अजीत सिंह मुगलों से जंग कर रहा था कैसा समय होगा कि एक तरफ बाप भक्ति कर रहे तो लड़का जंगे मैदान के अंदर जूझ रहा होगा थोड़ा सा आपने दिल से बात रख के कि हमारा लड़का बाहर किसी से जग लड़ रहा हो तो हमारा भक्ति में मन लगे थी? कभी नहीं दाल गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने ऐसे समय भी परमात्मा की भक्ति और अपना नेतनेम नहीं छोड़ा जब सरसा नदी के किनारे पे बाबा अजीत सिंह जी का घेरा बाबा जीवन सिंह जी भाई उदय सिंह जी तुड़वा देते हैं और वो वहाँ शहादत का जाम पी हैं गुरु गोबिंद सिंह जी सरसा नदी पार करने लगते हैं तो सरसा नदी में पानी का बहाव इतना तेज था कि जो भी घोड़ा उसके ऊपर बैठ के पानी में ठेलते थे वो पानी में बह जाता था पता नहीं कितने ऐसे सिख थे जो पानी के बहाव में बह गए और गुरु साहब जी का वहाँ बहुत बड़ा हमारा सिख कौम का नुकसान होता है वो नुकसान क्या था नौ मान के करीब हमारा साहिब था नौ मान का मतलब होता है एक मान चालीस किलो का होता है कितना हमारा इतिहास कि लिखा होगा कितनी किताबें होंगी जो सरसा नदी में बह जाती और उसके बाद गुरु साहब जी का परिवार तीन भाग में बांट जाता है एक तरफ बाबा जोराबर सिंह जी बाबा फतेह सिंह जी और उनकी दादी माँ माता गुजर कौर जी उनके साथ में होती है और दूसरी तरफ गुरु गोविंद सिंह महाराज जी और उनके बड़े साहबजादे बाबा अजीत सिंह जी बाबा जुजार सिंह जी और कुछ चाली के करीब सिख जो बाबा अजीत सिंह गुरु गोविंद सिंह महाराज जी के पास भी चमकौर को चला जाती है तीसरी तरफ तो गुरु गोविंद सिंह महाराज जी के दो महल माता सुंदर कौर जी माता साहेब कौर जी वो नदी के बहाव में कहीं और लगते हैं और भाई मनी सिंह जी के साथ हरिद्वार की तरफ से होते हुए दिल्ली में पहुंच जाते हैं लेकिन जब नदी पार होती है तो गुरु गोविंद सिंह महाराज जी के दो फरजान जो दादी माँ से गले में लाकर कर पूछती है कि हमारे भाई कहाँ चला गए हमारे पिताजी कहाँ चला गए वो रात एक की में है और वहां से थोड़ा बहुत दूध पीने के लिए प्राप्त होता है जो उस गरीब के पास था उन्होंने बच्चों को दिया एक गंगो ब्राह्मण जो शहेड़ी नगर का रहने वाला था वो आके कहता है जी, माता जी हमारे घर पे चलिए मैं आपकी पूरी हिफाजत करूंगा माता जी उनके ऊपर भरोसा करके उनके साथ उनके नगर शहेड़ी में चला जाते हैं तब उसने औरंगजेबासी का डंडोरा जो उस वक्त था वो सुना कि जो भी इन साहेबजादों को गुरु साहब जी को उनके साहेबजादों को पकड़वाएगा उनको लाखों रुपये इनाम दिया जाएगा तो उसके मन में एक लालच आ गया कि मैं सरकार की तरफ से बच भी जाऊंगा और लाखों रुपये इनाम भी मिल जाएगा और उसी रात उसने माता गुजर जी के जो सोने के ज्ञाने थे वो भी चलवा जब माता ने पोषा ऊंची तो ऊंची रौला डालने लगा और वहाँ के से करके सबादो को पकड़ा देता है और सहमजादों को सहेड़ी नगर से पकड़ के तेता वरीडा में लेके आते हैं मरिडा थाने में रात रखते हैं वहाँ से फिर सरहद की कचहरी में वजीर खान जो उस वक्त सूबेदार था के सामने पेश किया जाता है ठंडा भ्रज जो आज भी जाए तो बहुत ठंड इन दिनों में लगती है 140 फुट के करीब ऊंचा था और इतने ऊंचे ठंडे भर में में ठंडी हवा जो आदमी आधा घंटा भी ठंड में उस बुर्द में रह जाता था वो सुबह होने से सब कुछ कबूल कर देता था लेकिन साहबजादे बाबा जोरावर सिंह जी बाबा फतेह सिंह जी अपनी दाती माँ माता गुजर कौर जी की शादी में लाकर तुम्हारे इतिहास की जानकारी देते हैं दादी उनको बताती है कि ऐसे ऐसे तुम्हारे दादाजी के ऊपर भी ऐसा हुआ था गुरु अर्जुन साहब महाराज जी के इतिहास को भी बताती है गुरु हरगोविंद साहब महाराज जी की चार जगहों का इतिहास सुनाती है सारे इतिहास की वार्ता इन साहब साहेबजादों को शादी में लगाकर सुनाती है तब अगले दिन सुबह जहा वजीर खान की कचहरी में साहब साहेबजादों को पेश करना था yo